असलकम वह आपसे कोई गलती हो गई दूसरे से कोई गलती हो गई उससे ताल्लुकात ख़राब हो गए हैं तो अपनी गलती को दूसरे की गलती को और ताल्लुकात को कैसे मैनेज करना है आज की गुफ्तगू इस मौजू के ऊपर है लेकिन ये इशू आपको पूरी तरह समझ में तब आएगा अगर आप ये गुफ्तू आखिर तक सुनेंगे लिहाजा गुड लाइफ डिजिटल मीडिया नेटवर्क के साथ जुड़े रहें ये आपकी लाइफ को थोड़ा सा गुड बनाने में ज़रूर अपना किरदार अदा करेगा तो अब हम अपनी बात शुरू करते हैं कि देखिए इंसान ख़ता का पुतला है हर इंसान गलती करता है लेकिन अपनी ग़लती को संवारने का फ़न हर कोई नहीं जानता लिहाजा जब हमसे कोई गलती हो जाए तो हमें छः काम करने हैं छः काम हमने करने हैं उसमें सबसे पहला काम करने वाला ये है कि हम जो भी हालात वाकत हुए उन हालातों वाक़ात को देखते हुए ईमानदारी के साथ अपना मुहासबा करें और ईमानदारी से ये जांचने की कोशिश करें कि कहीं वाकई गलती हमारी तरफ़ से तो नहीं हुई तो जब आपको अंदाज़ा हो जाए कि हाँ ये ग़लती मेरी वजह से हुई है तो दूसरा दूसरा मरहला ये है कि हम अपनी ग़लती को दिल की गहराइयों से अंदर ही अंदर तस्लीम कर लें कि हाँ जी मुझसे ग़लती हुई है उसके बाद तीसरा मरला ये है कि हम अपनी ग़लती का सरेआम एलानिया उसको तस्लीम करें कि हाँ जी मुझसे ग़लती हुई थी दोस्तों के मामले में ग़लती हो गई रिश्ता के मामले में ग़लती हो गई बहन भाइयों के मामले में ग़लती हो गई बिज़नेस पार्टनर से उनके दरमान कोई गलत फ़हमी पैदा हो गई आपसे कोई गलती हो गई तो अपनी ग़लती को फिर उन सब लोगों तमाम स्टेक होल्डर्स के सामने सर आम अपनी ग़लती को तस्लीम करें और चौथी चीज़ क्या है जो हमने करनी है वो ये है कि हमें अपनी ग़लती पर दिल से नदामत होनी चाहिए कि यार ये ग़लती मुझसे हो गई है ये अच्छा नहीं हुआ यार तो अंदर ही अंदर शर्मिंदगी और नदामत ज़रूर होनी चाहिए और जो पांचवा काम करना है जो बड़ा ज़रूरी है वो ये है कि हम अंदर ही अंदर ये इरादा भी करें और स्टेक होल्डर्स के सामने वादा भी करें उनको एतमाद में भी लें कि भाई ये गलती मैं दोबारा नहीं करूँगा इन उनसे वादा करें उनको एतमाद में लें और छठा जो सबसे ज़रूरी काम है वो है कि अपनी गलती का अजाला करें अगर मुमकिन है तो बाज़ गलतियों का अजाला मुमकिन होता है बाज़ गलतियों का अजाला जुजवी तौर पर मुमकिन होता है और बाज गलतियों का अजाला बिल्कुल ही नहीं हो सकता लिहाजा जितना उस गलती का अज़ा मुमकिन है वो करें जैसे किसी की दिल आज़ारी हुई है उस उससे माफ़ी मांग लें अगर उसकी कहीं तोहन कर दी है वहाँ पर उसकी इज़्ज़त दोबारा बहाल करवाएँ अगर किसी के माल का नुकसान कर दिया है किसी की का कोई मदी नुकसान कर दिया तो वो नुक़सान पूरा करने की कोशिश करें तो ये छः स्टेप्स हैं कि दिल से मुहासबा करें ईमानदारी से अपनी गलती महसूस हो तो दिल से गलती को तस्लीम करें दिल से तस्लीम कर लिया तो सरे आम उसका ऐलान करें कि गलती हो गई अपने अंदर ही अंदर नदामत महसूस करें कि यार ये गलती नहीं होनी चाहिए थी बस हो गई है स्टेक होल्डर्स को एतमाद में लें कि भाई ये गलती दोबारा नहीं होगी और अपनी ग़लती का जितना मुमकिन हो सके अजाला करें अगर हम ये छः काम कर लेंगे तो यकीन करें हमारी यही गलती हमारी ख़ूबी बन के सामने आ जाएगी लोग कहेंगे देखो यार उससे गलती हुई थी लेकिन देखो उसने कितने अच्छे तरीके से अपनी गलती को मैनेज किया है लेकिन अगर हम ये छह काम नहीं करेंगे तो फिर क्या नतीजा निकलेगा लोग कहेंगे देखो यार एक तो गलती गलती की है और ऊपर से देखो सीना जोरी कर रहा है तो और एक तो गलती हुई ऊपर से और ज़्यादा रेपोटेशन ख़राब होगी और ताल्लुकात में दरार और ज़्यादा बड़ी होती जाएगी अब हमने ये हम डिस्कस करना है कि अगर हम छः काम ये नहीं करते तो इसका मतलब क्या है इसका मतलब ये है कि अगर हम ये छः काम नहीं करते तो ये छः काम ना करना हमारी शख्सियत के मुख्तलिफ पैरामीटर्स को रिफ्लेक्ट करता है ये हमारी शख्सियत के बारे में कुछ लोगों को बताता है अब हम ज़रा इसको बारी बारी डिस्कस करते हैं जैसे कि अगर कोई शख्स ईमानदारी से अपना मुहासबा नहीं करता तो इसका मतलब है कि वो जाहिल है वो ढीठ है वो इस चीज़ पे तैयार ही नहीं है कि वो अपना मुहासबा करे कि भाई मुझसे गलती हुई भी है या नहीं हुई दूसरी चीज़ अगर वो मुहासबा करने के बाद इस नतीजे पर पहुंचता है कि जी हाँ मुझसे गलती हुई है तो लेकिन उसको अगर दिल से तस्लीम नहीं करता और उसको इग्नोर करता है इसका मतलब ये है कि वो मुतकबर है अपने आप को कामिल समझता है वो अपनी गलती को दिल के अंदर ही अंदर तस्लीम करने में अपनी तोहन समझ रहा है और वो समझता है कि मैं तो बहुत कामिल हूँ और ये उसके अंदर एक तकबर है जो उसको अपनी ग़लती को अंदर ही अंदर तस्लीम करने से रोक रहा है अच्छा अगर फ़र्ज़ करें कि दिल से तस्लीम उसने कर लिया अब ऐलान नहीं कर रहा सर आम अपनी गलती का एतराफ़ नहीं कर रहा तो इसका मतलब है कि वो बुजदिल है कम र्र्फ़ है क्योंकि अगर किसी शख्स में हिम्मत होती है दलेरी होती है आला ज़रफ़ होता है तो वो ये जानता है कि अगर मैं अपनी ग़लती को खुलेआम तस्लीम करूँगा तो ये मेरी तोहन नहीं है ये मेरा जर्फ है ये मेरी दलेरी है कि अगर मैं अपनी गलती का खुलेआम एतराफ़ करता हूँ अच्छा अपनी गलती का ऐलान तो कर दिया लेकिन अंदर ही अंदर उसको नदामत महसूस नहीं हो रही ये महसूस कर रहा है कि यार गलती हो गई तो क्या हो गया ये कौन सी बड़ी बात है तो ऐसा शख्स बेगैरत होता है ये उसके बेगैरत होने की निशानी है अच्छा अगर नदामत भी हो गई लेकिन अब आगे वादा नहीं कर रहा लोगों को जो उसके स्टेक होल्डर्स हैं उनको एतमाद में नहीं ले रहा कि यार मैं आइंदा नहीं करूँगा तो इसका मतलब है कि वो आदी मुजरिम है उसका इरादा है कि मैं दोबारा भी ये गलतियाँ करूँगा और छठी चीज़ ये है कि अगर वादा भी कर लेता है लेकिन अब वो कहता है गलती तो भाई हो गई अब जो होना था वो हो गया ठीक है आगे देखी जाएगी अजाला नहीं कर रहा अजाला करने की कोशिश नहीं कर रहा तो इसका मतलब क्या है इसका मतलब यह है कि वो बेहि इंसान है वो एक मादा परस्त इंसान है उसको दूसरों के नुकसान पर हसासीत नहीं है कि भाई मेरी गलती से दूसरे का ये फ़लां नुकसान हो गया तो मैं यार उस नुकसान का अजाला करूँ यार अगर उसको उस नुकसान का अजाला किए बगैर या अजाला करने की कोशिश किए बगैर रात को नींद आ रही है तो इसका मतलब है कि वो एक बेहस इंसान है तो अब यहाँ तक की जो बात का ख़ुलासा है उसको हमें समझने की ज़रूरत है कि अगर हमसे कोई गलती हो जाए तो हमने ये छः काम करने हैं और अगर हम छः ये छः काम नहीं करेंगे तो हम मुआरे में बहुत ज्यादा बदनाम हो जाएंगे हमारी क्रेडिबिलिटी और ज्यादा मशकूक हो जाएगी अच्छा साथ हमने अभी ये जिक्र किया था कि अगर हम अपनी गलती को इस तरह से मैनेज करेंगे तो हमारी ये गलती लोगों के सामने ख़ूबी बन के आएगी लेकिन इसका मतलब ये भी नहीं है कि हम अपनी इस गलती को खूबी बना के पेश करते रहें गलतियों के आदी हो जाए और जब भी गलती हो ये छः काम करें और दोबारा गलतियाँ करने के लिए तैयार हो जाए तो ये भी एक मनफी रवैया है और ऐसे शख़्स को भी लोग फिर आदि मुजरिम समझते हैं अच्छा अब यह छः काम करने का फ़ायदा क्या होगा देखिए सबसे पहली बात तो ये है कि जब हम अपनी ग़लती को जानने के बावजूद उसको तस्लीम करके उसका ऐलान करके नदामत का इजहार करके उसका अजाला वग़ैरह नहीं करते तो उसके लिए फिर हम दूसरा रास्ता कौन सा इख्तियार करते हैं अंदर से हमें मालूम होता है कि हमारी ग़लती है लेकिन हम कहते हैं नहीं ऐसे तो नहीं हुआ था मैंने ऐसे तो नहीं किया था मैंने ऐसे तो नहीं कहा था मेरी ये तो नीयत नहीं थी इस तरह की हम बातें करके झूठ का सहारा लेते हैं तो मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आपको एक छोटी सी हदीस मुबारक सुनाना चाहता हूँ और ये मसाजिद में मुबारक ख़ुत में भी बाकायदगी से पढ़ी जाती है असद असुद खुजुनजी वलकदीब युहलिक सच निजात देता है और झूठ हलाक कर डालता है अब आप देखें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमा रहे हैं कि सच बोलोगे तो तुम निजात पा जाओगे जिस भी मुश्किल में पड़े हुए हो उस मुश्किल से तुम निजात पा जाओगे अगर सच बोलोगे और अगर तुम किसी मुश्किल में पड़े हुए हो और झूठ बोल के वहाँ से निकलने की कोशिश कर रहे हो तो तुम हलाक हो जाओगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो ये फरमा रहे हैं लेकिन हम आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ चलते हैं हम ना हम समझते हैं सच बोलूँगा तो यार मैं मारा जाऊँगा और मैं झूठ बोल के ना निकल जाता हूँ पतली गली से निकल जाता हूँ तो क्या होता है हम एक दफ़ा गलती करते हैं गलती को मानते नहीं हैं उसके बाद हम झूठ बोल के किसी तरह उसमें से निकल जाते हैं फिर हम गलतियों के आदी हो जाते हैं जब एक दफ़ा हमें सच बोल के गलती को फ़ेस करते हैं और गल गलती के नतज को फ़ेस करते हैं फिर हमें पता होता है यार गलती की तो ये नतीजा निकलेगा तो फिर हम आइंदा गलती गलती से करने से बचने की कोशिश करते हैं इसलिए आ हजरत वसल्लम की हदीस का मफहूम ही ये है कि जब हम सच बोलते हैं गलती का अंजाम भुगतते हैं उसको फ़ेस करते हैं ग़लती के कौनसिक्वेंसिस को तो फिर हम आइंदा गलती करने से बचते हैं और झूठ बोल के जब पतली गली से निकल लेते हैं तो फिर हमें पता होता है यार इस तरह से मैं गलती करके निकल ही जाऊंगा ना तो फिर हम गलतियों के आदी हो जाते हैं और जब इंसान ग़लतियों का आदि हो जाता है तो वो हलाक हो जाता है इसलिए कभी भी ये रास्ता इख्तियार ना करें जब भी गलती हो इन छह कामों के ज़रिए अपनी ग़लती को मैनेज करें आइंदा गलती से बचने की कोशिश करें सच बोलें माफ़ी मांग लें और आगे बढ़ें और अपनी शख्सियत को बेहतर करें अब एक बंदा है उसने ग़लती की उसने ये सारे छह काम कर भी लिए अब वो माफ़ी मांग रहा है सारे छह काम कर लिए उसने अवल तो ये छः काम कोई करता ही नहीं है नब्बे फ़ीसद लोग ये काम करते ही नहीं भाई अब फ़र्ज़ करें किसी ने गलती से ये छः काम कर लिए तंजिया कह रहा हूँ गलती से ये छह काम कर लिए गलती होने के बाद तो अब अगला साइकिल शुरू हो जाता है जो इससे भी ज़्यादा भयानक और मकरू है और वो साइकिल ये है कि जब वो माफ़ी मांगता है उसको माफ़ी कोई नहीं देता लोग इतने संग दिल हो गए हैं लोग इतने कलब हो गए हैं कि माफ़ी नहीं देते माफ़ी नहीं मिलती उसको और अगर उसको कोई मुआफ़ कर दे तो दिल से मुआफ़ नहीं करते दिल से नहीं माफ़ करते एक सोशल मामला को बेहतर करने के लिए कह देते हैं अच्छा भाई तुम्हें माफ़ किया दिल से माफ़ नहीं करते दिल में बुग्ज़ और कीना रख के बैठे रहते हैं और ताल्लुक में तनाव पैदा किए रखते हैं लेकिन अगर फ़र्ज़ करें कोई दिल से मुआफ़कार भी दे दिल से मुआफ़कार भी दे तो फिर क्या होता है अब ताल्लुक तो सही हो गए लेकिन उस गलती का उसको ताना देना नहीं छोड़ेंगे उसको जलील करते रहेंगे कहीं बैठेंगे कोई उस मामले के रिलेटेड कोई रेलिवेंट बात हो रही होगी उसको ताना देंगे तुमने उस वक्त ये किया था ना और तुम तो हो ही ऐसे और फिर अपना मुआफ़ करना उसको जतलाते रहेंगे ओदों भी तेनों माफ़ कर देता सी उन्हें एहतियात करी तो ये भी बहुत ही घटिया हरकतें होती हैं तो ये तीन स्टेप्स मैंने आपके सामने जिक्र किए हैं कि कोई माफ़ी मांग ले तो भाई उसको माफ़ी नहीं मिलती माफ़ी मिल जाए तो दिल से नहीं मिलती कोई दिल से माफ़ कर भी दे तो उसको जलील करना नहीं छोड़ते उसको ताने देना नहीं छोड़ते उसका जीना हराम किए रखते हैं अगर वो ठीक भी होना चाहता है तो उसको ठीक नहीं होने देते वो ठीक हो गया उसको ठीक रहने नहीं देते तो किस्सा मुख्तसर क्या है होता ये है कि जी जब ग़लती करने वाला ये छह काम नहीं करता और अगर वो छह काम कर ले तो आगे जिससे उसने माफ़ी मांगी है वो ये तीन काम नहीं करता यानी कि माफ़ नहीं करता या माफ़ कर दे तो दिल से नहीं करता दिल से माफ़ कर दे तो उसको जलील करना बंद नहीं करता तो फिर क्या होता है होता ये है कि इधर से गलती हुई तो अब ताल्लुक में मुस्तकिल दराड़ पैदा हो गई क्योंकि गलती करने वाले ने तो ये छः काम करने नहीं और अगर कोई ये छः काम कर ले इनमें से कोई दो तीन काम भी कर ले तो जिससे उसने माफ़ी मांगनी है उसने उसको माफी नहीं करना उसने अपनी ज़िम्मेदारी नहीं निभानी जो तीन काम उसके जिम्मे हैं तो नतीजा ये निकलता है कि जो ही कोई गलती करता है तो ताल्लुक में मुस्तकिल दरार पैदा हो जाती है तो फिर इसका आगे क्या नतीजा निकलता है इसका माशरे के ऊपर ये असरात पैदा होते हैं कि लोग एक दूसरे से बच बच के रहना शुरू कर देते हैं आपस में बेतकलूफियाँ ख़त्म हो जाती हैं Osionfish. एक दूसरे के साथ सोच समझ के बात करने लगते हैं एक दूसरे के साथ बड़ा सोच समझ के मामला करने लगते हैं तो आपस में ताल्लुक में गर्म जोशी ख़त्म हो जाती है और इंसान इंसान से दूर हो जाता है डरते फिरते हैं एक दूसरे से यार गलती ना हो जाए गलती हुई तो ताल्लुक़ ख़त्म हालांकि भाई गलती करने से ताल्लुक नहीं ख़त्म होते गलतियां तो हम, हम करते ही रहते हैं सारी ज़िंदगी करते रहते हैं ताल्लुक ख़त्म होते हैं ग़लतियों को अपनी गलतियों को मिसमज करने से और दूसरों की गलतियों को मिसमेनेज करने से ताल्लक़ ख़त्म होते हैं गलतियां करने से ताल्लक़ नहीं ख़त्म होते इस बात को अच्छी तरह हमें समझ लेना चाहिए कि गलतियां करने से ताल्लक़ात ख़त्म नहीं होते गलतियां करने से ताल्लक़ ख़राब नहीं होते ताल्लुक़ ख़राब और ख़त्म उस वक्त होते हैं जब हम अपनी और दूसरों की गलतियों को मिस मैनेज करते हैं ग़लती हो जाए तो अपनी ज़िम्मेदारी पूरी नहीं करते और अगर कोई हमसे मुआफ़ी मांग ले तो हम उसको मुआफ़ करने का हक़ अदा नहीं करते गलतियों से कोई मसला नहीं होता गलतियां होती रहती हैं जब तक इंसान जिंदा गलतियां करता रहता है लिहाजा हमें क्या करना चाहिए गलती हो जाए तो हम ये छह काम करें और जब कोई हमसे माफ़ी मांगने आए किसी को गलती का एहसास हो जाए तो उसको मौका दें खुदा के लिए उसको मौका दें जैसे अल्लाह हमें मौका देता रहता है मरते दम तक मौका देता रहता है तो बड़े बड़े स्याकार लोग जो हैं वो बड़े बड़े नेकोकारों पर सबकत ले जाते हैं भाई लोग बदल जाते हैं लोगों को मौका देना चाहिए कभी भी बाज़मीर इंसानों का दिल जीतने का मौका नहीं ज़ाया करना चाहिए जो शख्स ये छः काम करके अपनी ग़लती को तस्लीम करके माफ़ी मांगता है अजाला करता है वादा करता है अंदा नहीं करूँगा नादिम हो जाता है वो बाज़मीर बाजमीर, बाजमीर इंसान होता है तो अगर कोई इस तरह आ जाए माफ़ी मांगने के लिए तो उसको सिद्ध के दिल से माफ़ करके भूल जाया कर उसने कोई गलती भी की है क्योंकि वो बाज़मीर इंसान होता है तो बाज़मीर इंसानों का दिल जीतना सीखें अलबत् जो लोग आदि मुजरिम हैं जिन लोगों के ग़लती करने के अंदाज़ में नज़र आ रहा है कि वो बदनीयत हैं वो दिल से आपके दुश्मन हैं उनको पहचान के उनको भी मुआफ़ ज़रूर कर दें लेकिन उनको फिर खुद से दूर कर लें उनसे फ़ासला कर लें उनके शर से बचने की कोशिश करें लेकिन अगर कोई बाजमीर इंसान से गलती कर बैठता है कोई बाज़मीर इंसान ग़लती कर बैठता है तो उसको मौका दें उसका दिल जीतें और उसके अपने उसको अपने साथ लगा के रखें बामी इंसानों की दुनिया में वैसे ही कमी है ठीक है जी तो आखिर में मैं एक आखिरी छोटी सी बात कहना चाहता हूँ कि देखें ये कुत्ते बिल्लियाँ गधे घोड़े खच्चर ये कभी किसी से मुआफ़ी तलाफी नहीं करते क्योंकि इनको अपनी गलती का ना एहसास होता है ना गलती की माफ़ी मांगते हैं ना आगे से इनको कोई माफ़ करता है ये जानवर हैं इनको गलत सही की पहचान नहीं है ये इंसानी वफ़ है इंसानी वफ़ है कि वो अपनी ग़लती को पहचानता है अपनी गलती को तस्लीम करता है अपनी गलती की माफी मांगता है उस पर नादि होता है आइंदा ना करने का वादा करता है और अपनी गलती का हर मुमकिन कोशिश करके अजाला करता है ये इंसानी वफ़ है और ये भी इंसानी वफ्फ़ ही है, है कि इंसानों को वो मुआफ़ कर देता है दिल से और उनको फिर अपने साथ लगा लेता है ताल्लुक को मिटने नहीं देता और किसी को जलील नहीं करता उसकी गलतियों के माफ़ी मांगने के बाद और अगर हम अपनी गलतियां नहीं मानते और हमसे कोई को माफी मांग ले अपनी गलतियों की तो हम उसको मुआफ़ नहीं करते तो फिर हम में उन कुत्तों बिलियों गधों घोड़ों और खच्चरों में कोई फ़र्क नहीं है कोई फ़र्क नहीं है और गलती मांग गलती की माफ़ी मांगने में देर ना किया करें और खुदा रहा को कोई माफ़ी मांग ले तो उसको मुआफ़ करने में देर ना किया करें जैसे हमारा अल्लाह मुआफ़ी मांगने में माफ़ी मांगने वाले को मुआफ़ करने में देर नहीं करता जिंदगी बड़ी छोटी सी है मौत हर वक्त हमारे सर पे सवार है कोई मालूम नहीं किसी को कि किस वक्त हमारी मौत आ जाए सब को मुआफ़ करके सोएं और रोज़ाना की बुनियाद पे कोई गलतियाँ हो जाएं तो सबसे माफ़ी मांग के सोया करें हर वक्त इस हाल में रहा करें कि कोई ग़लती हुई है तो उसकी माफ़ी आपने मांगी हो और हर वक्त इस हाल में रहा करें कि किसी ने हमसे माफ़ी मांगी हो तो हम उसको माफ़ किया हो मामला को ज़्यादा देर तक लटकाया ना करें मुझे भी दुआओं में याद रखें मैं भी आपको दुआओं में याद रखूँगा और गुड लाइफ डिजिटल मीडिया नेटवर्क के साथ जुड़े रहें गुड लाइफ डिजिटल मीडिया नेटवर्क आपकी लाइफ को गुड बनाने में थोड़ा सा किरदार ज़रूर अदा करेगा असलकमल